एक गांव में बहुत सारे कबूतर थे, लेकिन एक कसाई हर बार एक कबूतर का चिकन बेचता था। कबूतर डर डर कर जीते थे। हर एक कबूतर को पता था एक दिन उसका भी टाइम आएगा। एक दिन एक कबूतर एक अंडा देता है और उसे छुपा के रखता है। कुछ दिन बाद उसमें से चूजा निकलता है। कबूतर को डर लगता है कि उसके बच्चे को भी एक दिन मार देंगे। वो रात के अंधेरे में ही चूजे को जंगल भेजता है। चूजा जब जंगल पहुंचा तो वो एक नदी किनारे पहुंच चुका था। वहाँ एक कौवा था। चूजा कौवे को सारी बात बताता है। कौवा अब उसे अपने घर में रख देता है। बेचारा कबूतर चूजे की याद में बहुत रोता है। फिर लाइक सब्सक्राइब किसी ने नहीं किया।